हाँ तो दोस्तों फिर से एक बार आपका स्वागत है हमारे एक और नए वीडियो और हमारे YouTube चैनल एलेक्सेसेल फार्म पर आप सभी का दोस्तों। तो फिर से एक बार आज एक पेयर हमारे पास अवेलेबल है जो ब्लैक कलर में मेल चिक्स है और लगभग उनका बॉडी वेट 500 ग्राम है। तो एक पेयर अवेलेबल है जो ब्लैक कलर का मेल है और बादामी कलर में जो बोलते हैं रेड कलर में वो फीमेल चिक्स है। तो आज उनका वीडियो डाल रहा हूँ मैं, जिसका आप शौक कर सकते हो अच्छे से। दोस्तों जो भाई नए हैं चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर दो। और ध्यान से एक बात और, जो भाई मेरे वीडियोस को लाइक और फॉलो करते हैं दोस्तों, तो मेरे इंस्टाग्राम का जो लिंक है और व्हाट्सएप ग्रुप का जो लिंक है वो सभी मेरे इस डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, उनको भी आप ज्वाइन हो जाओ। तो चलो दिखा रहे हैं आपको मुर्गी की